औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमाम देखने और सुनने वालों से गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि मेरी नई आने वाली तमाम वीडियोस तक आपकी बरवक्त रसाई मुमकिन हो सके। अजीज साथियों, क्या आप जानते हैं कि किंग फिशर को किंग क्यों कहा जाता है? नहीं ना? तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि इसे किंग फिशर क्यों कहा जाता है। साथियों, इस परिंदे को किंग का खिताब इसलिए दिया गया है क्योंकि ये आबी परिंदों के दरमियान मछलियां पकड़ने में सबसे ज्यादा माहिर शिकारी माना जाता है। इसी वजह से इसे बादशाह यानी किंग का खिताब दिया गया है, जबकि फिशर से मुराद मछलियां पकड़ने से है। मोअज़्ज़िज़ साथियों, इनकी 300 से ज्यादा इकसाम हैं। इनके पैर इंतहाई खूबसूरत, रंग बिरंगे और चमकदार होते हैं। साथियों, मादा किंग फिशर नर किंग फिशर के मुकाबले ज्यादा पुरकशिश होती है। इस दिलकश परिंदे की मरगूब ग़िज़ा मछलियां और आबी कीड़े मकोड़े हैं। इनकी चोंच लंबी और टांगें छोटी होती हैं। इनकी मछली पकड़ने की रफ्तार इंतहाई तेज होती है कि पलक झपकते ही पानी में गोता लगाकर एक से ज्यादा मछलियां पकड़ लेते हैं। मोअज़्ज़िज़ साथियों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज।